तो यहाँ पे बच्चों देखो हमारे पास कितने सारे खिलौने हैं। अब इन सब की होने वाली है टक्कर उस बड़े ट्रैक्टर से। और वो देखो आ रहा है, सबसे पहले टक्कर होगी इस छोटे ट्रैक्टर से। वाह नो, छोटा ट्रैक्टर है बड़ा ट्रैक्टर। ओ नो, ये क्या, हमारा ट्रैक्टर टूट चुका। अब हमारे पास है एक रेलगाड़ी का डब्बा। टा टा टा, ओ वाह, अब बस। टा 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 टा, ए, ओ नो, ट्रैक्टर वाला तो बहुत शैतान लड़का है। अब हमारे पास एक हाथी है हरे रंग का। आ जाओ आ जाओ, अब देखते हैं कौन जीतता है। वाह, ये तो सबको तहस नहस कर देगा लड़का। अब जेसीबी, जेसीबी की मदद से अब देखते हैं कौन जीतता है। तो हेलीकॉप्टर, ओ क्रैश को तोड़ रहा है। अब है पीला लड़ाकू विमान। ओ नो, इसने तो पर तोड़ दिए हेली। यहाँ पे देखो जहाज का इसने पुर्जा पुर्जा कर दिया। बच्चों एक ट्रैक्टर और जेसीबी। यहाँ पे देखो कितने सारे हमारे पास वाहन है, और वो एक ट्रैक्टर अकेला। तो लड़का वहां पे बैठ चुका है और वो आने वाला है। देखते हैं कौन जीतता है। वाह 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 वाह, नो, ओ नो, इसने सबको तोड़ डाला। हमारे पास ट्रैक्टर है, अब देखते हैं। ये क्या, बस ट्रैक्टर साथ में है रेलगाड़ी का डब्बा। और वहां पे आ रहा है ट्रैक्टर, आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा, ओ नो, क्रैश। ये तो बहुत ज्यादा शरारती लड़का है, इसको सबक सिखाना पड़ेगा। ओ टा, ओ टा। बस जा रही है, ओ नो, चलो करो क्रैश। आगे देखो कितना सामान पड़ा है। ओ वाओ, जेसीबी देखो पलट चुकी है। यहाँ पे बच्चों कितने सारे विमान खड़े हैं, सबकी टक्कर होने वाली है इस ट्रैक्टर से। 1 2 3, ये पूरी जोर से आ रहा है, और ये आ रहा है। वो नो, इसने तो पहले एक जहाज को कुचल डाला, और ये सबको तोड़ रहा है। देखो ट्रैक्टर वाला, ये आज बहुत गुस्से में। ओ नो, ओ नो, पीला विमान इसने तोड़ डाला। नो नो नो, ये बच्चा बहुत शरारती है। तो बच्चों हमारे पास यहाँ पे एक ट्रैक्टर है, हम जेसीबी की मदद से ट्रैक्टर में ट्रैली में मिट्टी भर रहे हैं। तो मिट्टी हम भर रहे हैं। वाओ, ओ टा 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 टा। तो बच्चों यहाँ पे देखो हमें क्या मिला है, ये है एक विमान। वाओ, ये पैसेंजर विमान है। वाओ, तो आगे चलते हैं, हमें क्या देखते हैं। वहां पे देखो एक पीले रंग का विमान मिला है। वाओ, इसको भी हम रख देते हैं। और यहाँ पे देखो बस मिली हमें एक। वाओ, ये क्या है, ट्रैक्टर लाल रंग का, इसको भी हमें रख देते हैं। आगे देखो यहाँ पे क्या है, ये है ट्रैक्टर और बस, जेसीबी। एक शैतान लड़का है यहाँ पे, देखो ये क्या कर रहा है। यो, इसको ट्रैक्टर को भर रखा है, ये स्टार्ट होने वाला है ट्रैक्टर, और ड्राइवर बैठने वाला। वाओ, तो ट्रैक्टर जा रहा है, देखो जा रहा है जा रहा है जा रहा है जा रहा है, और ये ट्रैक्टर स्टार्ट है। चल लेके चल आगे। टा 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 टा, और ये लगता ट्रैक्टर फंस चुका है इसका। वाओ,